मम्मा का बर्थडे के लिए मेरी फ्रेंड ने नेल पेंट, बिंदी, लिपस्टिक और प्यारा सा बैंगल खरीद के रखा है। अब आपसे रिक्वेस्ट किया है कि आप उसको एक गिफ्ट बॉक्स बनाना सिखाओ। देखो तो तुम्हारी फ्रेंड कितनी अच्छी है, अपनी मम्मा को ढेर सारा गिफ्ट देती, और एक तुम हो जो गिफ्ट देती ही नहीं हो मुझे बर्थडे पे। क्या मम्मा भुलक्कड़ हो, भूल गई क्या पिछले बर्थडे पे जो मैंने तुमको चॉकलेट गिफ्ट किया था वो? अरे मेरी दादी अम्मा, तुम ही तो वो सारा चॉकलेट खा ली थी, गिफ्ट मेरा था और सफाचट तुम कर गई थी सारे चॉकलेट को। अरे क्या करूं मम्मा, वो एक प्रॉब्लम है ना, चॉकलेट देख करके मैं कंट्रोल ही नहीं कर पाती अच्छा हूँ। बताओ ना, अगले बर्थडे में तुम मुझे क्या गिफ्ट दोगी बेटा? मैं आपको 5 चॉकलेट गिफ्ट दूंगी और मैं बदले में तुमको 5 थप्पड़ भी लगाऊंगी।